दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल एसके वीडियो पे। अब जैसा कि मैं आपको एक सामने आपको दिख रहा होगा एक बॉक्स जो कि नेटमेट से है, जिसमें नेटमेट्स लिखा हुआ है। वहाँ से मैंने एक ऑर्डर किया था, तो इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं क्या वही चीज़ है जो मैंने ऑर्डर किया। लेट्स सी। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप मेरा नाम देख रहे होंगे इसमें, सुशील मिश्रा, जो कि ऑर्डर लखनऊ से हुआ है। लखनऊ से ही ऑर्डर आया हुआ है। इसको आने में मात्र 2 दिन लगा है। मैंने ये ऑर्डर कल किया था, ये आज मुझे रिसीव्ड हुआ। ठीक है, अभी इसकी मैं अब पैकिंग इसका बहुत अच्छा, पैकिंग मटेरियल अच्छा है ये प्रोडक्ट, और पैकिंग भी इसकी बहुत अच्छी है। एडवर्टाइज़ जो है नेटमेट्स वालों ने बहुत अच्छा किया है अपना स्टिकर लगाकर। ठीक है, फिर ज़्यादा लेट ना करते हुए देखते हैं कि इसमें क्या है, और जो हमने ऑर्डर किया था यह वही है। तो फ्रेंड्स, इसको हम खोलते हैं। पहले तो देखना पड़ेगा कि कहाँ से खोला जाएगा, क्योंकि बहुत अच्छे कायदे से ही इसका पैकिंग हुआ है। हाँ, हमने पकड़ लिया स्टैटिक। यहाँ से हम उसका स्टिकर निकालते हैं। अच्छा, मैंने ऑर्डर तो सभी अमेज़ोन हो या फ्लिपकार्ट हो या मीशो हो, मगर नेटमेट्स से ऑर्डर किया। इनका पैकिंग मटेरियल बहुत मुझे अच्छा लगा। कोई इसमें शिकायत नहीं पाओगे आप। बहुत अच्छे से इन लोगों ने पैक किया, टेप लगाया हुआ है। देख सकते हैं कि इतना मैंने फाड़ दिया। अब यहीं से हम निकाल लेते हैं। सूखी खांसी के लिए मौसम ख़राब चल रहा है, ठंडी में, तो बिना ड्रिल ड्राई कफ सिरप